तो है गाइस, वेलकम माय चैनल। आज हम देखेंगे न्यू वीडियो और कंक्रीट पंप का। ये सामने है कंक्रीट पंप। ये इसमें कंक्रीट डाला जाता है और ये पाइप के थ्रू ये चलता है। ये आप देख सकते हैं कितना लंबा है। अब ये 36 मीटर का है। ये है 36 मीटर का, तो ये ऊपर गया। क्या ही गजब है। ये देखिए, देख सकते हैं आप। ये जा रहा है बेसमेंट में, आप देख सकते हैं गाइस। ये जा रहा है बेसमेंट में, 36 मीटर है। ये जा रहा है, देखिए ये स्टेयरकेस है और यहाँ से जा रहा है बेसमेंट में। लेकिन आप देख सकते हैं कितना लंबा है। ये 36 मीटर का है, 36 मीटर का है। और आप देखें कल के सामने अभी इसका ऑपरेटर और जो है कि सब बैठे हैं यहाँ पे। वो जो है वो ऑपरेटर है इसका, आप देख सकते हैं सब। इसको ऑपरेटिंग करने के लिए सब बैठे हैं लोग।